We have a third session today, and today agenda what we are going to do, we are going to set up Hadoop ecosystem tool and which to how we can set up Hadoop tools in our Hadoop cluster channel, like a single node cluster, and then we also do some Hadoop command, so at least you will get a familiar with these command. Okay, so now you can see that I have a GCP account, and in our previous video, if you have not watched, please watch it. So in our previous video, we have created a computing instance. So here we have a navigation menu bar where we can search compute left hand side. Inside a compute, we have a compute engine, and then we can go for a VM instance. And there is a other directly method is like, this is our dashboard, GCP dashboard. So here you can just go down here. You can say that inside a resource block, we have a compute engine, one instance we have created in our previous lecture. So we already stopped these things. And meanwhile, you can also see 87 days is remaining and it's still 21,707. So parallelly, you can just check your billings and all that. Okay. So here we created this Hadoop machine. Now we are going to start this machine. So we have option and start and resume. So it will take hardly 30 seconds or 51 minute. In between, it will create your start your machine. And already I told you that if you want to learn more about VM instances, virtual instances, so you can go GCP documentation for VM instance. You can easily understand what exactly is it. Then there is a show info panel. Here you can learn about labels, monitoring, these other things. Okay. Anyways, our machine is start now. We are opening a browser session. Open a browser session. That's a good thing, Gaurav and like Abhishek done the Hadoop installation. It is good, and I would like to request other team member, please install your Hadoop ecosystem quickly, so we will start doing the installation and all that. So we can check JPS. JPS is Java process status. Like right now we don't have any machine, like any service is running. We can check the Hadoop version. Parallelly, I'll tell you the command also. Through Hadoop version, we can check Hadoop is installed or not. I have a one slide here. You can see that. So Hadoop version is like print the Hadoop version. Then the list of content of the root directory in HDFS. If I want to see the content, so then there is a Hadoop fs hyphen ls slash, but it won't work. It will throw a like message call from like blah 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 localhost field, no connection exception. So we have not started our services, Hadoop services. So we need to start this thing. So start hyphen all dot sh. So it will start my all Hadoop services. I'm gonna enter it. First it will start name node, then data node, secondary name node. So through name node we can connect with our HDFS cluster. Starting data node, starting secondary name node, then resource manager, node manager. But in Hadoop 2, this command is deprecated, start hyphen all dot sh. So through JPS, you can check all your services. Now it is running name node, data node, node manager, secondary name node, five services we started successfully. Okay, so now we can type again a same command, Hadoop fs hyphen ls. So we have created a one directory inside a Hadoop. That is data directory. Okay, and if you want to learn more command as a developer, so then there is a some Hadoop fs Hadoop. What do you mean by Hadoop fs? Hadoop fs means Hadoop file system. Earlier we used like DFS. Now you can see that it is a deprecated distributed file system. Here you can see that it is written deprecated, means this DFS is deprecated. So now nowadays everyone using Hadoop fs. So Hadoop. So whenever you are type any Hadoop command, make sure Hadoop fs all it will start
through a Hadoop FS. It means that you are accessing directories, files, anything from Hadoop. So Hadoop FS is must before any command. So and the rest of the command like append to file, cat, change group, change mode, change ownership, cp command, count command, df command, due command. So we have plenty of files over there, plenty of commands over there. Then there is a admin level command is also inside a Hadoop, like a Hadoop DFS admin. So this is an admin related command. We don't need too much. These are some admin related command, but we are focusing on developer side. If you want to check these command, you can go through. I'll share you some link and PPT through which you can learn the Hadoop basic commands. Okay, for admin level command. So right now we need only these command for performing any activity. So one by one, I'm gonna tell you the command. So after this ls command, then we have a df command. What is a df command show? It will show you the cluster size. Let's suppose in your cluster you have a 30 slave and one name node. So through this command you can check overall storage of your cluster. This command will tell. So if I'm gonna type this command, either you can type on your system, like Hadoop fs hyphen df and then hdfs colon double slash. So it will tell you your size of your cluster. So this is the size of your cluster, and this much is used, and available is like this one, and percentage used for HDFS cluster. If you want to see in a human readable form, then Hadoop fs hyphen df hyphen h. So through it you can see the human readable form. So like 93.5 GP is available, 96.7 GP is overall size, and 32 KB we already use. So hope you remembered when we created a like instance, so we mentioned there 100 GP. Okay, so right now, so this much space is available. So through df command we can check our cluster size and all that. Then there is a Hadoop fs hyphen count dfs. So count the number of directories, files and bytes under the path that match specifies. So through count you can check your how many directories created inside your Hadoop cluster, how many files and all that. It will show you. So Hadoop fs hyphen count. So there is a two thing inside it. Okay, two directory. If I'll increase one more, like, so through mkdir command we can create a more directory, mkdir. So mkdir command generally we use for creating a directory inside a Hadoop. So this time I have created a directory like data we have, like output result, output MapReduce. We have created a one more directory. So then we have a command Hadoop fs hyphen ls. So we can see we have one extra directory. Now we can check again count command. So now directory is three. Let's suppose I'm creating a one file. So through inside a Linux. So then there is a command cat through we can create a some text file. Like word.txt, we have created a file. Inside it, we can paste some content. Databricks. Cool. Virat Kohli. Control Shift Enter. What is the command for pasting? I forget. Control Shift. Sir, मेरे में तो Control V से हो रहा था.
पर आपके में शायद कंट्रोल, आपने बताई थी कमांड, वो कंट्रोल शिफ्ट वी, कंट्रोल शिफ्ट या कंट्रोल वी, कंट्रोल शिफ्ट वी ऐसा कुछ था उसमें। गूगल कनेक्शन I forget that command. What is it? Control shift. It created a one empty file. This is a command control function alt shift. Anyway, hi. My name is Pankaj and I am learning. My text file controls. I can, then there is a command like through which we can put like local Linux, because right now you can see that my file inside Linux operating system, ls-ltr, you can see, check the today we created a world.txt. So how I can put this, how I can take this data from Linux to Hadoop? So then Hadoop fs hyphen, there is a command copy from local, F capital and then local L capital. This is a command copy from local. So and then destination is Linux. So currently I'm on my parent directory. So if you can check home, then Vijay. This is my current directory and world. So I want to move this file. This is my destination. This is my source. And now my destination is Hadoop. So inside Hadoop, where I want to put, I have created a one directory, like data directory I have created. So I'll enter it. So it will move, not move, it will copy that data, word.txt. It's still word.txt outside it. And I can check inside a Hadoop fs hyphen ls. I have a list of directories through this command. Data directory I have, like Hadoop fs hyphen ls. If I want to check inside a data directory, so it will show one file over there. That is word.txt. So through copy from local, this command, we can move our data inside a Hadoop. Inside our Hadoop. And apart from copy, from command, copy from local, you can also use put command. So let's suppose I have another file like abc.txt and I'm written hi Abhishek, what's going on, Gaurav, how are you, Sunny? Okay, so I have another file, and if I want to move, so instead of copy local, you can also use put command. Through put command, you can also move your file inside a Hadoop directory. So again, destination, I am in our current path, so I don't need to give home Vijay Lakshmi like earlier I gave this one. So this time you can already in a current path, so you can directly write a file name, word.txt, and if you want to move in which directory, I want to move inside a Hadoop directory, I'm giving it now. Again, I'll I'm moving a word.txt. So now this type of error it will throw, file is already exist. So now I want to move abc.txt file. So now again I have a command like which through I can see, like, so I have a two file inside my data directory. Okay, so again I'll check through a count command. Count command generally show me the files, list of files and directory inside my Hadoop cluster. So
So here you can see that it will show you. Now we have a three directory and two files inside it. Okay, and this 104, it will show the size, how much its space it occupies. Then we have a fsck command. So run a dfs file system checking utilities. So this is a Hadoop level command. If you want to type, it will show you the number of blocks and all that. If you want, if you want to check where is your data is reside in this cluster. So it is reside in the form of blocks. So as I told you that you can check ls. So there is a temp directory. Go inside a temp. मैं एक्चुअली मैं ये कहना चाह रहा हूँ जो डायरेक्टरी हम लोग क्रिएट कर रहे हैं उनके अंदर हम फाइल डाल रहे हैं तो अल्टीमेटली ये लिनक्स में ही जा रहा होगा कहीं ना कहीं तो हमने टेम्प डायरेक्टरी बनाई थी वी कैन चेक इनसाइड अ टेम्प वी हैव अ थ्री फोल्डर डीएफएस नेम लोकल तो वी कैन गो इनसाइड अ डीएफएस सो वी हैव अ सम फोल्डर इनसाइड इट लाइक नेम नोट डेटा नोट सो इनसाइड अ डेटा फोल्डर वी हैव आवर एक्चुअल डेटा देन इट इज अ लॉन्ग लॉन्गर पाथ CD current. Please make sure guys इनकी प्रैक्टिस करते रहना जितना आपका हाथ फैमिलियर हो जाए उतना बेटर है सो खाली टाइम में इन कमांड्स की सारी प्रैक्टिस करते रहना फिजिकल पाथ बता रहा हूँ कि आपका डेटा कहाँ पे गया है फाइनलाइज सब डायरेक्टरी ये देखो ब्लॉक के फॉर्म में आपका डेटा देख रहे हो ये ब्लॉक आईडीज़ हैं आपकी अभी दो ब्लॉक बने आपके एक ये वाला है ब्लॉक आईडी और एक ये है ब्लॉक आप इनको कैट करके भी रीड कर सकते हो बी एल के 32 41, 82, 5 तो इनको रीड करके देखो तो यही था ना आपका डेटा हाय माय नेम इज पंकज एंड आई एम लर्निंग हडूप 5 की जगह फिर क्या है ब्लॉक आईडी 6 तो ये ब्लॉक के फॉर्म में आपका डेटा स्टोर करता है हाय अभिषेक व्हाट्स गोइंग ऑन गौरव एंड हाउ आर यू सनी तो ब्लॉक के फॉर्म में ये जनरली आपके डेटा को स्टोर करके रखता है ठीक है तो ये तो आपने कमांड देखी फिजिकल देख लिया फिजिकली आपका डेटा कहाँ स्टोर हो रहा है और किस फॉर्म में हो रहा है जैसे हमने बताया कि हडूप में सारा डेटा ब्लॉक की फॉर्म में होता है सारा का सारा स्टोर है ना और ये एफएससी के कमांड जो मैं बता रहा था ये एडमिन लेवल कमांड होती हैं इनसे भी आप चेक कर सकते हो ये आपको बताएंगे कि आपकी क्लस्टर में डेटा कहाँ है ये देखो पूरी इन्फॉर्मेशन देते हैं आपको अभी तक टोटल साइज इतना डेटा है टोटल डायरेक्टरी 3 बनी हुई है टोटल फाइल्स आपकी 2 हैं है ना जो आपके हडूप के क्लस्टर में टोटल ब्लॉक्स कितने बने हुए हैं 2 बने हुए हैं अभी हमने ऊपर जाके देखा था कि हमारी टोटल ब्लॉक्स कितने बने हैं तो ये एडमिन वाले के लिए जनरली है रेप्लिकेटेड ब्लॉक्स कितने 2 ही हैं क्योंकि हमने रेप्लिकेशन फैक्टर कितना सेट किया हुआ था 2 ही सेट किया हुआ था है ना डिफॉल्ट रेप्लिकेशन फैक्टर बता रहा है 1 सेट हो रखा है आपकी एच डी एफ एस में है ना और अगर आपको मैनुअली और देखो कितनी नंबर ऑफ डेटा नोट्स कितनी अभी 1 ही है नंबर ऑफ रैक्स भी आपकी 1 ही एक मिनट सर मिनिमम रेप्लिकेटेड ब्लॉक्स तो हम लोग सेट ही नहीं किए थे जो डिफॉल्ट है उसको हम 3 से 1 किए हैं रेप्लिकेशन फैक्टर ये मिनिमम रेप्लिकेटेड ब्लॉक्स ये कैसे ले रहा है 2 कहां पे 2 लेगा ये सर टोटल ब्लॉक्स के नीचे मिनिमली रेप्लिकेटेड ब्लॉक्स 200% तो दो ही बने हैं ना दो ब्लॉक्स हैं दो ही बने अच्छा ये जितने और सर ये जो जो जहां पे डेटा सेव हो रहा है ब्लॉक के साइज में ये इसका जो डिफॉल्ट पाथ चेक करने का कोई डायरेक्ट कोई कमांड है जिससे हम डायरेक्ट पाथ चेक कर सके कहाँ पे सेव होता है जिससे वो जैसे डिस्क्राइब करके बता दे कि ये यहाँ पे सर सारा कुछ नहीं यार मैन्युअली तो ये लोकेशन होती है जहाँ पे ये जनरली डेटा डालता है अपना है ना और अगर आप लोगों को सेट करना है तो उनकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स होती हैं उनको सेट कर सकते हो अगर आपको जैसे देखना हो जैसे कि आप एच डी एफ एस साइट साइट डॉट डिफॉल्ट एग्जाम तो देखो डिफॉल्ट प्रॉपर्टीज क्या क्या होती हैं जिनको आप चेंज कर सकते हो अपने उसमें
ये पूरी हैं। तो अभी जैसे आपने देखा हमने रेप्लिकेशन फैक्टर सेट किया था, कंट्रोल एफ करके सर्च कर लो रेप्लिकेशन। सो ये वाली प्रॉपर्टी हमने सेट की थी, देखो डिफॉल्ट 3 होती है, हमने 1 किया था इसे, इफ यू रिमेम्बर। तो आप लोग ऐसे ही वहाँ पे एक और प्रॉपर्टी डाल सकते हो पूरा एक्सएमएल के फॉर्मेट में, और वहाँ डाल सकते हो। अब ब्लॉक का साइज अगर आपको चेंज करना है, डेटा नोड डायरेक्टरी चेंज करनी है जहाँ आप अपना एक्चुअल डेटा रखना चाहते हो, समझ रहे, सारे कॉन्फिगरेबल चीज होते हैं। क्या आप चाहते हो कि भाई उतने अंदर ना जाए मेरा, बस बाहर में रहे, तो ये सारी प्रॉपर्टी ऐड करके प्रॉपर्टीज वहाँ डाल डाल के आप चेंज कर सकते हो, समझ रहे हो। ये पूरी डिफॉल्ट कॉन्फिगरेशन है एच डी एफ एस साइट एग्जाम्पल की। ये देखो पोर्ट नंबर है, किस किस पोर्ट नंबर पे, अभी मैंने ये पोर्ट नंबर फायरवॉल सेटिंग्स नहीं की अपनी जीसीपी में, अगर करूंगा तो उससे थोड़ा दिक्कत है ना कि वो हैक करने की कोशिश करता है, वरना आप लोगों को मैं ये सब दिखाता मैं, ये जैसे कि 500070 में आपका हडूप का वो खुल जाता है, ये देखो कि ऐसे ये वेब यूआई दिखाता मैं इनका। सॉरी, ये वेब यूआई होते हैं हडूप के, ऐसे खुलते हैं जहाँ से आप मॉनिटर कर सकते हो, समझ रहे हो। तो मेरे को फायरवॉल सेटिंग्स करनी होंगी जीसीपी में, वो मैं करना नहीं चाहता हूँ अभी, क्योंकि भाई एक्चुअली में क्या होता है कि उससे दिक्कत होती है, जो हैकर्स होते हैं वो हैक कर लेते हैं आपकी मशीनें, तीन पता है चल रहा है पूरा 21 एक ही दिन में खा जाएंगे $21,000 आपके, $21,000। तो यहाँ पे बस कुछ नहीं होता, वेब यूआई होता है जहाँ पे आप लोग अपनी मॉनिटरिंग कर सकते हो, कितनी डायरेक्टरी बनी है, क्या बनी है, ये सारे की सारी चीज़ें रहती है, ठीक है। सो एनीवेज, सो आपको डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन चेंज करनी है तो आप यहाँ से सारी कर सकते हो। ब्लॉक का साइज करना है, अब जैसे मेरे को मैनुअली अपनी ना फाइल का रेप्लीकेशन फैक्टर बढ़ाना है, मैनुअली आई वॉन्ट टू इंक्रीज द रेप्लीकेशन फैक्टर, सो उसके लिए हमारी एक कमांड होती है सेट रैप कमांड होती है। अब जैसे कि मेरे को अगर मैं देखूं हडूप एफ एस हाइफन एल एस स्लैश डेटा, डेटा नाम की डायरेक्टरी थी मेरी, तो डेटा नाम की डायरेक्टरी में आई कैन सी कि मेरा कितना है, वन वन रेप्लिकेशन फैक्टर सेट है। सो मैं इसको मैन्युअली सेट कर देता हूँ, कल के दिन अगर मान लो ये क्लस्टर का साइज बढ़ जाता, क्या बढ़ जाता, अगर ये क्लस्टर का साइज बढ़ जाता तो मैं इसको मैन्युअली चेक भी कर सकता हूँ। सॉरी, तो इसके लिए कमांड है सेट रैप स्लैश सेट रैप, कितना सेट करना चाहता हूँ, 5 4 करना चाहता हूँ, कौन सी फाइल, डेटा के अंदर abc.txt, इसका मतलब है कि अब मैंने सेट कर दिया, मैं दोबारा अगर ये चेक करूँ तो डेटा के अंदर अब तक 1 था ना, अब ये 4 आने लग जाएगा abc, लेकिन ऐसा नहीं है, अब इसमें और नोड ऐड करेंगे ना तभी ये इसका रेप्लिकास बनाएगा, वैसे नहीं बनाएगा अभी रेप्लिकास। तो अगर यहाँ पे तुम इसमें चेक करोगे, सो अब यहाँ पे देखो मिसिंग रेप्लिकास कितनी बता रहा है, 3 बता रहा है, समझ रहे हो, एक तो बनी होगी उसकी, लेकिन मैंने 4 सेट की थी ना, अब तक नहीं था, ऊपर अगर देखें मिसिंग रेप्लिकास क्या थी, 0 थी, अब मिसिंग रेप्लिकास कितनी बता रहा है, 3 बता रहा है, यानी जो हमने सेट कर दिया अगर 3 नोड और जुड़ेंगे तब उसकी रेप्लिकास वहां बनेंगे, समझ रहे हो। ये बहुत एडमिन लेवल का है, इसे इतना वो मत देखो, बस हाँ बता रहा हूँ बेसिक की फैमिलियर हो जाओ इन सब कमांड्स के, कि हाँ हम लोग ट्रैक कर सकते हैं और भी हैं। आप अब जैसे कि हमने एफ एस सी के कमांड दबाई है, तो यहाँ पे अगर तुम लिख दो फाइल्स की जगह नहीं डी आई आर लिख दो, सो ये आपको एक मिनट, तो ऐसे एफ एस सी के कमांड्स बहुत सारे हैं, हाउ टू यूज एफ एस सी के कमांड टू चेक द रिपेयर सिस्टम्स, ये देखो हाउ डू आई फिक्स द करप्टेड ब्लॉक्स, आपके बहुत सारे करप्टेड ब्लॉक्स हो जाते हैं, उनको कैसे फिक्स करना है, तो सारे के सारे आप एफ एस सी के कमांड के थ्रू कर सकते हो, ये एडमिन लेवल्स कमांड है।
ये देखो ये सारी कमांड होती है। एफ एस सी के हडूप कमांड इज यूज टू चेक द हेल्थ ऑफ एच डी एफ एस। आप एच डी एफ एस की हेल्थ चेक कर सकते हो। सो हाइफन हाइफन मूव इट मूव द करेक्टेड फाइल टू द लॉस्ट फाउंड डायरेक्टरी। अगर आपके क्लस्टर में कोई भी वैसी डायरेक्टरी है ना, मतलब जो करप्टेड है, तो ये देखो सारी की सारी कमांड बताइए कि कैसे कैसे आप चेक कर सकते हो। तो ये पूरी चेक करता है हेल्थ, डिलीट कर देता है, इट डिलीट द करप्टेड फाइल्स प्रेजेंट इन एच डी एफ एस। इट प्रिंट द फाइल्स चेक, ब्लॉक देखने हैं तो इट प्रिंट आउट द ऑल द ब्लॉक्स। सो तो देखो सारे ब्लॉग्स बता रहा है कि मतलब ये बता रहा है कि आपके कनेक्टिंग टू द नेम नोड, ये एक आपका एक ब्लॉक है, इससे कनेक्ट हो रहा है। और ये बता रहा है कि ये वाला जो फाइल है ना, इसका ये देखो ये है ब्लॉक आईडी, और इसकी टारगेट रेप्लिकास 4 है बट फाउंड 1 लाइव रेप्लिकास। सारे के सारे यहाँ से आप हेल्थ देख सकते हो, है ना। ऐसे और भी कमांड्स तो इन कमांड्स की प्रैक्टिस करते रहना। लोकेशन देखनी है, रैग्स देखनी है, तो सारी की सारी हडूप रिलेटेड कमांड है। गॉट इट। ऐसी अब तक हम लोगों ने डायरेक्टरी कैसे क्रिएट कर सकते हैं, सब डायरेक्टरीज कैसे बनानी होती है हडूप के अंदर, मतलब मेरे को डायरेक्टरी के अंदर डायरेक्टरी बनानी है, जैसे हडूप एफ एस हाइफन एल एस स्लैश डेटा किया। डेटा मेरी एक डायरेक्टरी है जिसके अंदर दो फाइल्स पड़ी हैं, और फाइल्स कैसे पता चल रहा है, आर आर डब्ल्यू से रीड राइट है। अगर इसी डायरेक्टरी के अंदर मेरे को फर्दर एक और डायरेक्टरी बनानी है, जैसे कि मैं टेस्ट नाम की एक और डायरेक्टरी बनाना चाहता हूँ और एल एस की जगह मैं फिर से एम के डी आई आर करूँ, तो आपको पहली वाली डायरेक्टरी का नाम देना होगा, तो उसके जिसके अंदर सब डायरेक्टरी बनानी होती है उसका नाम देना होगा एम के डी आई आर डेटा डॉट टेस्ट। ठीक है, सो नाउ अगेन वी कैन चेक इनसाइड अ डेटा। सो नाउ वी हैव अ टू फाइल्स एंड वन डायरेक्टरी इनसाइड। सो अब मेरी टेस्ट नाम की बनी है, डी आई आर नाम से बनी है डायरेक्टरी। ऐसी अगर मेरे को हडूप से फाइल लेनी हो अपने लोकल लाइनक्स से, मतलब मान लो आपने हडूप में डेटा रखा, कोई मैप रिड्यूस जॉब चलाई, रन किया, प्रोसेस किया डेटा, एंड देन यू स्टोर द, आपका जो रिजल्ट है वो स्टोर भी हडूप में हुआ है, बट यू वॉन्ट दैट फाइल इन साइड अवर लोकल फाइल सिस्टम, देन देर इज अ कमांड कॉपी टू लोकल। अब तक कॉपी फ्रॉम लोकल था, देन यू कैन गो फॉर अ कॉपी टू लोकल आर अ गेट कमांड। सो लेट सपोज किया, अगर मैं यहाँ पे आई कैन चेक, मैंने एक डायरेक्टरी बनाई थी यहाँ पे पंकज नाम से बनाई थी, सो आई एम गोना मूव हडूप एफ एस हाइफन copy to local copy t capital and local l capital copy to local slash I want data slash star means data नाम की डायरेक्टरी के अंदर कुछ भी पड़ा है ना सारा कॉपी कर देगा। ये मेरा हो गया, इस बार मेरा सोर्स चेंज हो गया। सोर्स क्या है, हडूप है, और डेस्टिनेशन लोकल लाइनक्स है, इसलिए कॉपी टू लोकल। किसके अंदर डालना है मेरे को, होम, मेरे को यहाँ पे अपना पूरा पाथ देना होगा विजयलक्ष्मी, एंड देन पंकज इस डायरेक्टरी के अंदर डालना। आई कैन एंटर, तो ये सारा डेटा उठा के मेरे पास। अब नाउ आई कैन चेक कि लोकल लाइनक्स में सी डी पंकज इनसाइड, आई कैन चेक मेरी, देखो डेटा सारी फाइलें आ गई और डायरेक्टरीज भी आ गई। और एक कमांड होती है मतलब आपको हडूप की एक डायरेक्टरी से दूसरी डायरेक्टरी में डेटा लाना है, तो इसके लिए आपको ना कॉपी टू लोकल की जगह आप गेट भी यूज कर सकते हो, अगर आपको हडूप से डेटा उठा के लोकल लाइनक्स में लाना है। अदरवाइज यू कैन यूज, अगर आपका डेस्टिनेशन सोर्स दोनों हडूप की डायरेक्टरी है, देन यू कैन सिंपल यूज सीपी कमांड और अदर कमांड। आई कैन शो यू लाइक हडूप एफ एस हाइफन एल एस, सो आई हैव अ टू डायरेक्टरी लाइक डेटा एंड मैप रिड्यूस आउटपुट डायरेक्टरी। सो आई वॉन्ट टू मूव अवर, आई वॉन्ट टू कॉपी माई फाइल हडूप एफ एस माइनस CP. I just want to copy this time source भी मेरा Hadoop है और destination भी मेरा Hadoop ही है, तो simple CP command I can use or I can move our data inside. I can check move our data Hadoop fs -ls slash output.
सो गाइज प्लीज प्रैक्टिस करना आज जाके, अदरवाइज आगे और भी आप लोगों को हैंड्स ऑन करने हैं, क्योंकि नेक्स्ट टाइम से मैं हैंड्स ऑन करना बंद कर दूंगा. एनी वन कैन शेयर देयर स्क्रीन एंड आई विल जस्ट गाइड हिम एंड ही और शी विल गोना टाइप स्टेप्स ओवर देयर. ओके सो दीज आर द सम बेसिक कमांड यार, और इसके अलावा भी और भी कमांड है, लाइक एम के डी आई आर से हम डायरेक्ट्री बना सकते हैं, लाइक पुट कमांड से हम कॉपी टू मतलब हडूप से डेटा, लोकल से डेटा हडूप में डाल सकते हैं. एल एस से हम चेक कर सकते हैं कि इनसाइड डायरेक्ट्री क्या है, पुट कमांड हो गई, देन एल एस कमांड, डी यू कमांड होती है, इसमें किसी डायरेक्ट्री के अंदर सारी फाइल्स का साइज बता देगा. इफ़ यू वॉन्ट टू चेक कि डी यू कमांड से हम लोग सारा का सारा, सो लेट्स हडूप fs hyphen du और ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में देखना है तो हाइफन एच. मेरे को लेट सपोज कि मेरे को अपने डेटा डायरेक्टरी के अंदर देखना है, सो ये मेरी हर डायरेक्टरी फाइल्स का साइज बता देगा. सो जैसे बता रहा है पहली ए बी सी है, उसका साइज इतना, टेस्ट के अंदर कुछ नहीं है, वर्ड का 47 बाइट है डेटा. गॉट इट? सो दीज आर द कमांड्स. और इसमें अगर किसी फाइल को आपको हडूप की डायरेक्टरी से डिलीट करना है तो आरएम का यूज कर सकते हो, आरएम हाइफन आर. एक्सपेंड कमांड होती है कि टू एम्प्टी द ट्रैश. आपको ऐसा लगता है ना कि आप हडूप में भी डेटा अगर कोई आपने डिलीट किया है ना तो वो ट्रैश में चल जाता है. आपको यहाँ पे एक टास्क दे रहा हूँ, लेट सपोज कि मैंने हडूप की एक डायरेक्टरी में डेटा डाल दिया, मतलब डिलीट कर दिया, हडूप एफ एस हाइफन, ट्राई कर लेना, ऐसा कुछ वो है नहीं, हाइफन आर एम माइनस आर, ये कमांड होती है रिमूव. तो मैप रिड्यूस, सॉरी आउटपुट अंडरस्कोर मैप रिड्यूस, दिस इज माय कमांड. इसके अंदर मैं सारे रिमूव कर रहा हूँ इसके अंदर का कंटेंट, ये डायरेक्टरी डिलीट हो गई इधर का, हडूप एफ एस हाइफन एल एस, वो डायरेक्टरी डिलीट हो गई. तो आपको अगर उसको रिट्रीव करना हो, लेकिन वो बाई डिफॉल्ट ट्रैश में चल जाती है, तो अगर आपको ट्रैश से भी उसे पूरा प्योर आपको डेटा डिलीट करना हो, जैसे आप कहते नहीं हमारा बिन फोल्डर में चल जाता है, जो भी हम फाइल डायरेक्टरी डिलीट करते हैं वहाँ से रिस्टोर कर सकते हैं, तो वैसे ही ट्रैश में चल जाता है. तो ट्रैश से डेटा को एकदम वो खाली करने के लिए हडूप एफ एस एक्सपंग कमांड होती है, जिसके थ्रू हम ट्रैश से भी पूरा डेटा हटा सकते हैं. लेकिन मेक श्योर आप रिकवर कैसे कर सकते हो दोबारा ट्रैश से, जस्ट फाइंड इट, गूगल इट, लोग अगर कोई फाइल हडूप में डिलीट हो गई तो हाउ कैन वी कैन रिकवर. ये एडमिन लेवल का, लेकिन आप लोग ट्राई करना इफ यू हैव अ टाइम. देन हडूप कॉपी फ्रॉम लोकल ऑलरेडी आई कैट, अगर हडूप के अंदर किसी फाइल को रीड करना है तो यू कैन यूज अ कैट कमांड, आई विल शो यू, हडूप एफ एस हाइफन कैट, कैट कमांड स्लैश डेटा के अंदर मेरे को वर्ड वाली फाइल को रीड करना, वर्ड डॉट टी एक्स टी, सो यू कैन सी दैट आई कैन रीड दैट फाइल. हाई माई नेम इज पंकज. सो कैट कमांड के थ्रू हम लोग रीड कर सकते हैं. अगर एक चीज और चीज़ देखना, जैसे वर्ड डॉट टी एक्स टी है, अगर मेरे को लोकल से किसी फाइल में इसमें डेटा और अपेंड करवाना है तो क्या मैं कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ, यू कैन जस्ट फाइंड आउट. इस फाइल के अंदर मेरे को कंटेंट और राइट करवाना है, एंड देन आई हैव अ कॉपी टू लोकल. आई टोल्ड यू दैट अगर मेरे को हडूप से डेटा लोकल में लाना है तो कॉपी टू लोकल या गेट कमांड यूज होता है. CP कमांड जनरली अगर आपका सोर्स एंड डेस्टिनेशन बोथ आर हडूप, सो यू कैन यूज अ. और बाकी टेल अगर किसी फाइल का आपको सिर्फ नीचे का पोर्शन रीड करना है, टेल कमांड से कर सकते हैं. किसी की परमिशन चेंज करनी है तो देयर आर लॉट ऑफ कमांड इनसाइड इट. मूव करना है, मूव और कॉपी, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन मूव एंड कॉपी? सो मूव एंड कॉपी का मतलब होता है कि मूव कॉपी में उस पर्टिकुलर फोल्डर का डेटा उठा के दूसरी जगह मूव कर देगा, और मतलब कॉपी कर देगा, और मूव में पूरी के पूरे उस डायरेक्टरी को खाली करके उसका डेटा कहीं और डाल देगा. फिर कॉपी या डायरेक्टरी फ्रॉम वन नोड इन इन द क्लस्टर टू अनदर, कॉपी या डायरेक्टरी फ्रॉम वन नोड इन द क्लस्टर टू अनदर, सो डिस सीपी कमांड होती है. मतलब एक क्लस्टर से दूसरे क्लस्टर अगर आपको डेटा मूव करना, सो यहाँ पे आप देख रहे हो हडूप एफ एस डिस सीपी. अब मेरा एक नोड है, एक क्लस्टर है, ये वाला क्लस्टर है ना, कोई बना होगा नेम नोड नाम का, इसका पूरा डेटा उठा के मेरे को दूसरे क्लस्टर में डालना है,
तो डीसीपी कमांड होती है जिसके थ्रू कर सकते हो। एक इंटरव्यू में पूछा भी जाता है बेसिकली कि मान लो मेरे पास दो क्लस्टर है, एक हडूप का अलग क्लस्टर एक अडब है, तो मेरे को एक क्लस्टर से दूसरे क्लस्टर में डेटा डालना है, तो डीसीपी कमांड होती है थ्रू विच वी कैन परफॉर्म दिस। एक्सपेंड कमांड बता दिया। कभी कभी क्या होता है आपका नेम नोड सेफ मोड में चले जाता है। सेफ मोड का मतलब होता है कि जनरली लाइक उस टाइम पे नेम नोड ना रिकवर कर रहा होता है चीज़ें, मतलब सब कुछ मैनेज करता है, उस टाइम पे आप कुछ भी एक्टिविटी नहीं कर सकते हो। तो सेफ मोड से बाहर आने के लिए कमांड होती है आपकी HDFS DFS एडमिन हाइफन सेफ मोड लीव। आपको मैं दिखा देता हूँ, अगर आप यहाँ पे पास करोगे HDFS DFS एडमिन, आप इसको एंटर मारो तो आपको पता आएगा यहाँ पे एक सेफ मोड वाली कमांड होती है। ये रहा हाइफन सेफ मोड, आपको लीव करना है, गेट करना है, वेट करना है, जैसे आपको लग रहा है ना आप अपने क्लस्टर में कुछ काम कर रहे हो एडमिन, तो एडमिन क्या करता है सेफ मोड में लेके आ जाता है क्लस्टर को, जिससे भी कोई भी बंदा काम नहीं कर रहा होता है एडमिन अपना काम निपटा लेता है उस टाइम, तो वो क्लस्टर को डाउन नहीं करता है, बस सेफ मोड में लेके आ जाता है। तो आपको अगर उस सेफ मोड से बाहर आना है तो आप ये एडमिन लेवल की कमांड टाइप कर दो, तो अपने आप ही आप सेफ मोड से बाहर आ जाओ। तो कुछ नहीं करना है, DFS एडमिन हाइफन सेफ मोड, और उसके बाद अपना स्टेटस डालना है कि लीव करना है, गेट करना है, वेट करना है, जो भी डालना। गुड, सो दीज आर द सम हडूप बेसिक कमांड। ओके गाइस, अब हम लोग हडूप के इकोसिस्टम को एक बार देखते हैं। वैसे हडूप के इकोसिस्टम में बहुत सारे टूल्स हैं। हडूप इकोसिस्टम, सो गीक्स फॉर गीक्स, एक इमेज ही देख लेते हैं। तो हडूप के इकोसिस्टम की अगर बात करें तो आई कैन पिक, इनमें बहुत डिफरेंट डिफरेंट लेयर होती है। हेयर यू कैन सी दैट वी हैव अ डेटा स्टोरेज लेयर। जैसे डेटा स्टोरेज लेयर क्या होती है, HDFS एंड HBase होता है। HDFS तो हमने ऑलरेडी डाल दिया है, HBase डालना हो तो नो सिक्वल डेटाबेस होता है, कॉलम ओरिएंटेड फॉर्म में हमारा डेटा स्टोर होता है। मे बी यू हैव हर्ड अबाउट कैसेंड्रा, MongoDB, दीज आर द टूल्स विच इज यूज कॉलम ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट। ऑन टॉप ऑफ HDFS एंड HBase हमारे पास मैप रिड्यूस यान होता है। तो हडूप के साथ हमें HDFS मैप रिड्यूस और यान मिल ही गया था। अगर मुझे अदर टूल सेटअप करने हैं लाइक डेटा एक्सेस टूल, कौन कौन से होते हैं, हाईपिग, मॉथ, एवरो, स्कूप, ये डेटा एक्सेस टूल है। डेटा मैनेजमेंट टूल हो गए ओजी, फ्लूम, जुकीवर, है ना। ऐसे अगर ब्रॉडर पिक्चर देखना चाहते हो जिसमें स्पार्क ये सब कुछ है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये टूल्स हैं। तो ये हडूप DFS हो गया, ये हडूप यान हो गया। ऑन टॉप ऑफ इट स्पार्क है आपका, काफका है, ड्रिल है, HBase है, सोलार है, कम से कम 30-40 टूल्स हैं जो हडूप के इकोसिस्टम में आते हैं, लेकिन हमें फ्यू टूल्स हैं जिन पे हमें काम करना है। तो ये सारा का सारा हडूप का इकोसिस्टम है। इनको सेटअप करने का क्या तरीका है, तो हम लोग सबसे पहले एक बेसिक टूल उठा लेते हैं, जैसे कि स्पार्क आज की डेट में फॉर्म है। तो अगर मेरे को स्पार्क डाउनलोड मतलब सेटअप करना है, इंस्टॉल करना अपना है, तो स्पार्क डाउनलोड टाइप करो। तो यहाँ पे आप जाओगे अपाचे सॉफ्टवेयर फाउंडेशन, यहाँ पे आपको स्पार्क का लेटेस्ट वर्जन मिल जाएगा, 3.2 चल रहा है। अगर आपको और भी लोअर वर्जन चाहिए स्पार्क के, मतलब 2 वाला, आपको हायर पे काम नहीं करना, तो रिलीज आर्काइव पे जाओ, यहाँ आपको लिस्ट मिल जाएगी 1 से लेकर 2 की। सो हेयर यू कैन पिक एनी स्पार्क वर्जन, जैसे स्पार्क 2.0 पे काम करना चाहते हैं, तो यहाँ पे हाईएस्ट MB वाला देखो, राइट क्लिक करो उसे, कॉपी लिंक एड्रेस। सो अगेन हम गेट कमांड होती है जिसके थ्रू हम पैकेज डालते हैं। क्या था यार, कंट्रोल शिफ्ट। तो ये हमारा, तो डब्ल्यू गेट, डब्ल्यू गेट। अरे सॉरी यार, हाँ मैं तभी सोच रहा हूँ क्या करती हूँ, वी गेट कमांड। सो ये हमारा पैकेज स्पार्क का डाउनलोड करना स्टार्ट कर देगा, इट विल डाउनलोड द पैकेज। अगेन सेम प्रोसीजर है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। ये हडूप का इंस्टॉलेशन था।
सो आई हैव डाउनलोडेड अ स्पार्क, आई कैन चेक एलएस करके. सो सर अभी जैसे हमने स्पार्क डाउनलोड कर लिया, तो हाँ अभी हमें इसका इंस्टॉलेशन वगैरह कुछ करना पड़ेगा या फिर इसकी स्पार्क की कमांड से इस पे सारी अब चलने लगेगी? नहीं, अभी दिखा रहा हूँ मैं, अभी तो डाउनलोड. अभी आजकल इनका ना थोड़ा सा स्लो चल रहा है. अभी तक कुछ चैलेंज आया, समझ में आया ना सारा बेसिक्स है भाई? यस सर, कोई चैलेंज नहीं आया अभी तक। मैं हाडूप लोग जनरली बेसिकली बहुत हार्ड बना देते कि सामने वाले को टफ लगता है, मतलब बहुत आसान है यार, एक बार इन्वॉल्व हो जाओ तो तुम्हें लगेगा कुछ नहीं है यार. ओके, सो और मैं इसलिए आप लोगों को वीकेंड्स में वीकडेज में वीकेंड में कनेक्ट होने के लिए बोलता हूँ. बेसिकली इससे फ़ायदा क्या है कि आप लोगों का टच में रहे, क्योंकि वो लॉन्ग हो जाता है सैटरडे संडे. ओके, इसे अनटार करेंगे, टार हाइफन XVF एंड देन स्पार्क. अनटार दिस फाइल. सो आई कैन सी मेरी फाइल का नाम है ये वाली बनी है, इसको मैं छोटा नाम का रीनेम कर लेता हूँ. आई कैन रिवर्स रिवर्स स्पार्क. ओके, आप चाहो तो इस सारी पैकेजेस को एक फोल्डर में रखो, फिर वही वाला पाथ मेंशन करना. सो नाउ आई कैन सी दैट आई हैव अ स्पार्क. ओके, सो मैंने यहाँ पे कुछ सेटअप किया था, तो यहाँ पे मैं हडूप की जगह क्या रखूँगा, स्पार्क. और यहाँ पे डालूँगा मैं स्पार्क होम. सो मैंने बिन पाथ तक इसका एक्सेस दे दिया, बिन में इसकी सारी कमांड्स रखी हुई थी. सो अगेन वी आर गोइंग टू ओपन अ हडूप इन्वायरमेंट फाइल. आई होप कि आपको रिमेम्बर हो. सो ls माइनस से, तो वी हैव अ डॉट bashrc फाइल. सो vi डॉट bashrc, कैन गो डाउन जहाँ हम लोगों ने हडूप्स के कुछ फाइल्स कुछ पाथ शेयर किए थे, इंसर्ट कमांड. देन आई एम गोना पेस्ट कंट्रोल. ठीक है, मैंने स्पार्क का भी पाथ दे दिया होम तक के. एस्केप रन डब्ल्यू टू, इट विल सेव माय फाइल. सो ऑलवेज रिमेंबर व्हेन एवर यू चेंज तो टाइप अ सोर्स डॉट. अब मेरे को चेक करना है स्पार्क हाइफन शेल. सो इससे क्या होगा, मेरा स्काला का शेल खुल जाएगा, यानी मेरा अब मैं स्पार्क में का काम कर सकता हूँ उसमें. तो ये व्हाट इज़ द बेनिफिट, स्पार्क आपको इंटरेक्टिव मोड भी देता है जहाँ पे आप अपनी क्वेरीज लिख सकते हो, आप अपनी जॉब भी चला सकते हैं एप्लीकेशन बना बना के स्पार्क. ये आपका स्पार्क का स्काला का शेल खुल जाएगा, यानी ये आपने स्पार्क इसमें डाल दिया. लेटर ऑन वी विल वर्क ऑन इट. और अगर आपको पाई स्पार्क चलाना है, लगभग पाइथन में काम करना. सो ये बोल रहा है पाइथन चाहिए इसको, नो सच फाइल आ रहा डायरेक्टली पाइथन. सो यू कैन सेट अप अ पाइथन. सो नाउ अब मैं पाई स्पार्क करता हूँ, तो मेरा पाई स्पार्क भी खुल जाएगा. यहाँ पे मैं पाइथन की पाइस्पार्क की कोडिंग कर सकता हूँ, पाइथन की बोले तो नॉर्मल. ओके, डू यू हैव एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू स्पार्क? अभिषेक, डाउट क्लियर हुए? यस सर, क्लियर हो गया। एक्चुअली सर मैंने पहले ये थोड़ा दूसरे टर्मिनल पे क्लाउड एरा पे देखा था, तो उसमें स्पार्क शेल डायरेक्ट चल जाता था, लेकिन वो उसमें बन सर बनाया बहुत सी फ्रेमवर्क है ना भाई, बन बनाया फ्रेमवर्क. सर लेकिन मैंने गौरव और हमने दोनों ने उसमें ये चीज़ फील करी थी, उसमें बहुत सारी कमांड्स नहीं चलती थी स्पार्क की,
स्केला स्पार किया था सर हमने, तो बहुत सारी कमांड्स चलती नहीं थी, तो बस वो मेरे को चीज़ पूछनी थी, इसमें सारी कमांड्स चलेगी ना हमारी डेटा सेट डेटा फ्रेम्स की जो भी दी होती हैं वो? नहीं, वो सब मैं पढ़ाऊंगा, तब तुम्हें पता ओके चलेगा ओके डेटा सर, सेट क्या होता है, डेटा फ्रेम क्या होता है, तो कौन सी चीज़ कहाँ नहीं चलेगी, क्या क्यों नहीं चलेगी, रीज़न बताऊंगा सारा। ओके ओके सर, ओके तो थैंक यू। ऐसा नहीं कि वहाँ पे नहीं चल रही, वहाँ पे भी चलेगी यार, वो क्लाउडेरा वाले फालतू के थोड़े ना बैठे हैं। हडूप का भले डक कटिंग ने निकाला, लेकिन क्लाउडेरा को भी लॉन्च उसी ने किया है, डक कटिंग ने किया। ओके, सो ये स्पार्क है। जैसे अगर अब मेरे को और भी टूल डालना है, जैसे मेरे काम का टूल है स्कूप, स्कूप आज के डेट में यूज हो रहा है, स्कूप डाउनलोड, तो इसके लिए मेरे को अपने सिस्टम में MySQL भी सर्वर सेटअप करना है, क्योंकि स्कूप जनरली यूज किया जाता है किसके लिए, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के लिए, RDMS से डेटा उठा के हडूप में डालना हो या हडूप से RDMS में डालना हो, जनरली स्कूप को यूज करते हैं एक्सपोर्ट इम्पोर्ट के लिए। सो विजिट ऑन अपाचे वेबसाइट, यहाँ पे डाउनलोड में नियर बाई ऑप्शन आ रहा है। अब यहाँ पे बैकअप साइट में पहला ही लिंक क्लिक कर लो, सो यू कैन डाउनलोड 1.47 1.9 कर लो, 1.47 डाउनलोड करना तो ये कर लो, या 1.97 करना तो ये कर लो, जो भी आपके लिए कंफर्टेबल है। 1.1 17 MB का ये वाला डाउनलोड कर, कॉपी लिंक। सो अभी मैं एक दो टूल बता रहा हूँ, बाकी टूल्स आप लोग करके लाओगे, हम कैसे कैसे करना है। VGET कमांड कंट्रोल, और कभी कभी आप लोगों की कमांड काम ना करे ना, तो अपने विंडो में डाउनलोड कर लो पैकेज, और यहाँ से अपलोड कर सकते हो फाइल, दिस इज ऑल्सो ऑप्शन करके देखा। तो यहाँ पे आपके पास हडूप का भी आ गया, और मतलब स्कोप का भी आ गया, टार हाइफन हाइफन XVF एंड देन स्कोप। वी कैन सी दैट ls अंटार पैकेज है, वी कैन रीनेम इट स्कोप, इसका नाम हम रख लेते हैं। ओके, अभी जैसे अगर मैं स्कोप का वर्जन करूंगा तो ये बताएगा नहीं कि स्कोप डाला है, अभी है ही नहीं स्कोप, कमांड नॉट फाउंड। तो अगेन आई नीड टू सेट अ लाइब्रेरी, सनी गौरव गाइस आर यू कंफर्टेबल, समझ में आ रहा होगा जो? यस अगेन वी हैव ओपन अवर बस आरसी मोड, इंसर्ट फाइल, बहुत इम्पोर्टेंट है सर, आराम से। ओके, सो वी हैव, सॉरी वन मिस्टेक आई डिड, इसकी पुलन डब्ल्यू क्यू सोर्स बस आरसी, ओके कूल, नाउ स्कूप वर्जन वी कैन चेक। तो स्कूप डल गया, लेकिन अभी इसमें और भी काम है, यहाँ पे दिखा रहा है आपके पास वर्जन है, अब आपको प्रैक्टिकली जब हडूप वडूप हो जाएगा, तो हडूप मैप रिड्यूस हो जाएगा, तो हम लोग स्कूप पिक करेंगे और पाई स्पार्क ले लेंगे, या पाई स्पार्क पिक कर लेंगे। जस्ट वेट हाँ,
सॉरी गाइस, सो ये हमारे स्कूप चल गया। अभी हमारा MySQL नहीं है, सो यू कैन ऑल्सो सेटअप अ MySQL इन योर। सो देर इज अ वेरी सिंपल कमांड, sudo apt-get install MySQL server। से अपने सिस्टम में MySQL डाल सकते हो कि आप प्रैक्टिकली भी कर सकते हो। सो ये कमांड है MySQL, इससे इंस्टॉल कर सकते हो। यस करो। अपना पासवर्ड नॉर्मल रखना, मैं जैसे 1 2 3 4 5 6 रखूँ, आप भी ये रख लेना 1 2 3 4 5 6, ठीक है? तो मेरी मशीन में MySQL डाल देगा। तो हम लोग लेटर ऑन वी विल डू अ सम प्रैक्टिकल, लाइक MySQL में हम लोग टेबल्स बनाएंगे, स्कूप के थ्रू कैसे हम उस सारे डेटाज को हडूप में ला रहे हैं, सेम चीज़ हडूप से कैसे उठा के हम लोग MySQL में डाल रहे हैं। आपको अगर लॉगिन करना होगा तो MySQL हाइफन, यूज़र नेम मेरा बाय डिफ़ॉल्ट रूट होता है इसमें, ठीक है, और हाइफन पी यानी पासवर्ड, एंटर मारोगे तो पासवर्ड बोलेगा, तो पासवर्ड 1 2 3 4 5 6, मेरा पासवर्ड से मेरा पूरा MySQL खुल गया। यहाँ पे मैं अपने डेटाबेस की कमांड सब चला सकता हूँ। आई होप यू आर फैमिलियर विद डेटाबेस कमांड। तो ये MySQL अभी चल गया, लेकिन अभी भी ये पता है काम, जब आप लोग स्कूप की कमांड चलाओगे ना तब भी ये काम नहीं करेगा। मतलब यहाँ पे तो आपने टेबल टूबल बना लिया, अब डेटा मूव करना चाह रहे हो MySQL से हडूप में, तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना होगा, बेसिकली ड्राइवर डालना होगा, ड्राइवर डालना होता है। तो वो MySQL का ड्राइवर आता है, वो आप लोग क्या करो, MySQL ड्राइवर आप लोगों को डाउनलोड करना होगा। बेसिकली सेम चीज़ हाइव के लिए भी आपको ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी। तो अगर आपको यहाँ पे डायरेक्टली नहीं मिलता ना, तो इसका 5 point something वाला वर्जन होता है, 5.148 वाला, ये वाला। ये आपको अगर कहीं डायरेक्टली मिल रहा है तो आप इसको डाउनलोड करो, आपका ऑप्शन है। अभी ये वाले कनेक्टेड नहीं,
सो वी कैन डाउनलोड दिस फाइल So you can upload files from here. It will take out 1% complete. So till here, guys, you have any doubt, any query? ऐसे ही आप लोगों को high, big, Uzi इन सब का installation parallelly करना होगा. So you have a 2 days times like Thursday, Friday. So in between you can install other tools like Pig Hive. Search कर लेना कहीं पे भी अगर आपको बोल रहा होगा high installation. आप डालोगे ना कहीं पे भी high installation. So easily you get a idea कि हम लोगों को करना है क्या फाइल इंस्टॉलेशन थोड़े बहुत इस यहाँ ट्यूटोरियल पॉइंट्स में यू कैन गो देर आर सो मेनी वेबसाइट अवेलेबल हेयर यू कैन सी दैट स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस ऐसे ही फिर पिग हो गया ऊजी हो गया यू कैन फॉलो हाइव इंस्टॉलेशन के लिए डाउनलोड पैकेज फ्रॉम देयर अंटार द फाइल ये सारा वही दिया हुआ है ये हाइव का ये वाला पैकेज उठा लिया अंटार किया ये सारी कमांड दी हुई है हाइव फिर ये पास सेट करना है हाइव का होम सेट करना बस आरसी पे कॉन्फिग फाइल हो गई सो ये सारा बेसिक कमांड है फिर देन हाइव की एक डायरेक्टरी बन जाएगी यू कैन फॉलो ये आपको मेटा स्टोर तो ट्राई योरसेल्फ अपने एंड पे इनको ट्राई करो कि कैसे कैसे हम लोग हडूप का इकोसिस्टम सेटअप कर सकते हैं कहाँ डाल दी इसमें जा रहा है जार फाइल हम मैं तो स्ट्रिंग जार फाइल जिप अच्छा अनज़िप करने इंस्टॉलर सर टार एंड टार करते थे ना अपन आपने बताया था ज़िप अनज़िप की तरह नहीं नहीं टार फाइल के लिए करते थे ज़िप फाइल अच्छा ज़िप फाइल व्हेन यू फॉरगेट द व्हेन अनज़िप ना कमाल को तो वो बोल रहे हैं बहुत सिंपल है लिनक्स लिनक्स के कमांड आराम से सीख सकते क्या बोल रहे हैं इन्फ्लेटिंग इसको अनजिप के हाँ ये देखो ये जार बन गया है ना इस जार को आप लोगों को कॉपी करना है सीपी माइनस सी को और इसको ना स्कूप के अंदर एक लिव फोल्डर है वहाँ पेस्ट कर देना वहाँ बहुत सारी जार है अगर आप देखो ना सीडी करके स्कूप में जाओ एलएस करो और यहाँ पे सीडी करके लिव में जाओ इसी के अंदर बहुत सारी जार हैं हमने भी एक जार डाल दी यहाँ पे MySQL की ये MySQL से हम लोग जब भी डेटा लाएं तो उसका कनेक्टर अवेलेबल हो आपने पढ़ा होगा जावा में जब हम प्रोग्रामिंग करते थे MySQL से डेटा लाना होता था तो ड्राइवर की जरूरत पड़ती थी यहाँ पे भी वही प्रैक्टिकली हम लोग करेंगे तो गाइज टुडे इज व्हाट वी हैव कवर्ड लाइक सम हडूप कमांड्स एंड वी हडूप कमांड्स हम लोगों ने कम्प्लीट किए एंड वी हैव ऑल्सो कवर्ड लाइक सम हडूप इको सिस्टम टूल लाइक स्पार्क
scoop and try to install Hive and all that. If you are facing challenge, no worry, I'll help you. Okay, so do you have any query, any questions? सर वो जो कमांड का आपने जो लिस्ट है वो हम लोग तो चेंज कर सकते हैं ओके सो गाइस आप लोग कंफर्टेबल हैं स्पीड को लेके किसी भी चीज को लेके कोई हाँ सर अभी अभी तो प्रैक्टिस का टाइम उतना नहीं आया है लेकिन अभी तो थ्योरी चल रही है तब तक अभी तो कंफर्टेबल है सर कोई दिक्कत नहीं नहीं थ्योरी नहीं प्रैक्टिकल भी अभी स्टार्ट हो चुके हैं आपने देखा होगा लास्ट टू सेशन से अब मैं प्रैक्टिकल मतलब थ्योरी पढ़ाना बंद ही कर दिया क्योंकि मैं ज्यादा थ्योरी पे बिलीव नहीं करता हूँ बस फर्स्ट डे हो गया तो हो गया उसके बाद प्योर प्रैक्टिकल है अभी आगे के जितने भी सेशन होंगे सब प्योर प्रैक्टिकल होंगे तो मेक श्योर कि आप अपना जितना हो सके उतना हैंड्स ऑन करो उतना ही बेनिफिशियल रहेगा आप लोगों के लिए गॉट इट यस आई विल स्टॉप दिस रिकॉर्डिंग सेशन सो सर